रोजाना 70,000 फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक पर हाजिरी देते हैं। जब फजर का वक्त दाखिल होता है, आपने फरमाया कि वो शाम तक आपकी कब्र मुबारक पर रहते हैं और फिर जैसे ही मगरिब का वक्त होता है तो और 70,000 फरिश्ते आते हैं जो फजर तक आप पर दुरूद पढ़ते रहते हैं। और जो फरिश्ता एक मर्तबा आ जाता है उसकी दोबारा कभी बारी नहीं आती। और सभी फरिश्ते सिर्फ आप पर दुरूद ही नहीं पढ़ते बल्कि आपकी कब्र मुबारक पर हाजिरी भी देते हैं। इस बात में कोई शक नहीं है कि इस कायनात में अल्लाह की मखलूकात में अल्लाह ताला की रहमत का अगर कोई मरकज है तो वो मेरे नबी की जात है। सुभान अल्लाह, ये शान है मेरे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की।